ये लो भाई, अब बॉल के लिए झगड़ा कर रहा है बच्चों से। जैकी ना, इसको हर वो चीज़ चाहिए जो बच्चों के पास होती है। ऐसे झगड़ते हैं ना ये पूरे दिन। पर हमारा जैकी है बहुत बहादुर, हार नहीं मानता। फिर चलाया हमारे इंटेलिजेंट भतीजे ने दिमाग। ध्रुव ने पानी का लालच दे के बॉल छुड़ा ही लिया आखिर अपनी। पछताए क्या करे जब चिड़िया चुग गई खेत। अब ढूंढ रहा है अपनी बॉल, लालच में आके बॉल। तब मुझे याद आया इनका खेल देख देख के मैं तो भूल ही गई कि मुझे अपने कपड़े सिलने हैं। तो मैंने सोचा चलो अपना सलवार ही सिल लेती हूँ पूरा। मैं तो कपड़े सिल ही रही थी कि बाहर से तेज तेज डीजे बजने की आवाज आई। मैं तो डर गई, मैंने क्या हो गया आज रोड पे। बाहर देखने गई तो मैडम जी गोल गोल घूम रही है एक, और एक आदमी उनकी वीडियो बना रहा है। बेचारी बकरी भी देखने आ गई अपना खाना वाना छोड़ के कि यह हो क्या रहा है, इंसानों को क्या हो गया है। काम तो आज कुछ ना हुआ, एक सलवार भी नहीं सिली गई। मैंने सोचा अपनी फौज को लेके चलते हैं घूमने। ये बारिश का पानी आने से पानी कितना तेज हो गया है, देखो कितना अच्छा लग रहा है।